दोस्तों मैं गुलरेज उस्मानी वेलकम करता हूं आपका बजीज़ बर्ड एंड ब्यूटी चैनल में। और उम्मीद करता हूं कि आपके बर्ड्स भी बहुत अच्छे होंगे और आप अपने बर्ड्स का बहुत अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि मटकियां कब लगाना चाहिए। गर्मियों में जिन भाइयों ने मटकियां उतार दी थी तो मटकियां कब लगाएं। अब आप सोच रहे होंगे कि मेरे यहाँ तो मटकियां लगी हुई हैं और मैं मटकियों की बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों मेरे यहाँ तो मैं गर्मियों में मटकियां उतारने वाला था मगर उतार नहीं पाया, थोड़ा सा लेट हो गया था। इसलिए मैंने ब्रीड भी ली और माशाल्लाह ब्रीड भी बहुत अच्छी हुई थी गर्मियों में भी। और मटकियों की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ दोस्तों कि मुझे भी मटकियाँ लगाना है, इसमें नहीं दूसरी कॉलोनी में लगाना है। जो नई कॉलोनी आपको बताई थी मैंने, ये वाली कॉलोनी है, ये देखिए आप, इसमें लगाना है मुझे मटकियाँ। और मैं बता चुका हूँ आपको पिछले वीडियोज़ में भी, ये वाली नई कॉलोनी जो मैंने बना रखी है। ये देखिए, ख़ास तौर से इसलिए दिखा देता हूँ कि नए दोस्तों को जिन्होंने नहीं देखा हो वो भी देख लें। और देखिए नई कॉलोनी और ये नए बर्ड्स हैं दोस्तों, कुछ बाज़ार के हैं और कुछ यहाँ मेरे यहाँ के ही पट्टे हैं। तो देखिए अब मौसम बदल गया है और अब उतनी गर्मी नहीं है और टेम्परेचर भी कम हो गया। और देखिए आप, अगर देखें आप तो ये बादल हो रहे हैं और हल्की सी बारिश भी हो रही है कभी कभी। और देखिए आप, हल्की सी धूप आ रही है जो कि बादलों के बीच से आ रही है। और फिशर को देख लीजिए आप दोस्तों, ये जो फिशर हैं मेरे, तो ये देखिए ये भी अच्छा खासे हैं फिशर भी। और गर्मियों में ये भी ठीक रहा है, बजरी की तरह इन पे भी कोई असर नहीं हुआ। हालांकि कूलर की हवा इनको कम लगती थी, लेकिन हालांकि मैं बोरा वगैरह भिगा के डाल दिया करता था दोस्तों। अब देखिए फिशर के बच्चे देखते हैं कि कैसे हैं। दोस्तों आपको दिख रहा होंगे ये 3 बच्चे हैं फिशर के और इस बार तो माशाल्लाह अच्छे पाल रहे हैं ये फिशर बच्चे। तो मैंने सोचा था फिशर की प्रोग्रेस हालांकि अच्छी नहीं थी, कभी बच्चे मार देते थे और कभी पाल लेते थे। तो इस बार तो ये ठीक पाल रहे हैं। एक जोड़ा तो मैं रखूँगा जो कि ये बच्चे पाल रहा है और बाकी फिशर में निकाल दूँगा। और वैसे भी मुझे बजरी को, कि बजरी पे ज़्यादा ध्यान देना है, फिर कभी पालूँगा फिशर जैसा मैंने आपको बताया था। तो चलते हैं दोस्तों बजरी की कॉलोनी के अंदर और वहीं बात करेंगे मटकियों के बारे में। दोस्तों अब हम आ गए कॉलोनी के अंदर और आप देखिए बर्ड्स को देखिए आप मेरी पहले तो। और लाइट चली गई है अभी और रोशनी भी जो है कि पूरी नहीं आ रही है सूरज की, क्योंकि बादल हो रहे हैं और बारिश जैसा हो रहा है और बादल हो रहे हैं जैसा मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों। तो आप बर्ड्स को देखिए और थोड़े ठंडा मौसम हो गया तो ये काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा है। तो दोस्तों मटकियों का मैं आपको बता रहा था कि मटकियाँ कब लगाना चाहिए। तो ज़्यादातर लोग लगाते हैं जुलाई के बाद लगाते हैं, जुलाई के महीना ख़त्म होने के बाद। तो जब चाहें जब आप लगा सकते हैं। और मैं तो दोस्तों लगाऊंगा 20 जून को, 20 जून को लगाऊंगा। यही जो जून का महीना चल रहा है 20 तारीख को लगाऊंगा मैं मटकियाँ। और हमेशा मैं इसी तारीख को लगाता हूँ 20 जून को। और ये जो कॉलोनी दिख रही है आपको, ये इधर भी जो बर्ड्स दिख रहे हैं ये दूसरी कॉलोनी में दिख रहे हैं आपको, ये लगी हुई मेरी दूसरी कॉलोनी है। तो इस दूसरी कॉलोनी में जब मैं मटकियाँ लगाऊंगा दोस्तों तो 20 जून को लगाऊंगा। और ये जो आप कॉलोनी देख रहे हैं जिसमें मैं खड़ा हुआ हूँ, ये कॉलोनी में भी मैंने 20 जून को ही मटकियाँ लगाई थी पिछले साल। और जब से अब तक मैं कई बार ब्रीड ले चुका हूँ और काफ़ी अच्छी ब्रीड ले चुका हूँ दोस्तों। तो मैं तो 20 जून के आसपास लगाऊंगा। अब आप जब चाहें जब लगा सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि और मौसम ठंडा हो जाएगा तो तब लगा सकते हैं, अच्छी बात है। जितना बर्ड्स का ख्याल रखें, जितना अगर लेट लगाएं तो उतना ही अच्छा है, मैं तो कह रहा हूँ। लेकिन मैं तो ये होता है कि कूलर चला देता हूँ अगर गर्मी बीच में ज़्यादा हो जाती है तो। और 20 जून के आसपास जो है कि मौसम ठंडा हो जाता है, पानी गिरे या नहीं गिरे और मानसून आए या ना आए, पानी गिरे या ना गिरे, लेकिन तपिश जो होती है वो कम हो जाती है, मौसम ठंडा हो जाता है। इसलिए मैं 15-20 जून के आसपास मटकियाँ लगा देता हूँ दोस्तों। और इस कॉलोनी में भी मैं मटकियाँ उतार नहीं पाया था गर्मियों में और ब्रीड हुई और अच्छी हुई माशाल्लाह, काफ़ी अच्छी रही ब्रीड। क्योंकि गर्मियों का मौसम में गर्मी ही ज़्यादा पड़ती है, बाकी जरासीम वगैरह, इन्फेक्शन वगैरह जो बारिश में होते हैं वो उस तरह के नहीं होता है गर्मी में। अगर गर्मी में टेम्परेचर आप मेंटेन कर रहे हैं तो गर्मी का मौसम ठीक होता है।
और दिखाता हूँ मैं आपको कि मटकियों में बच्चे अभी भी हैं, निकलते आ रहे हैं, जो गर्मी के हैं, कुछ निकल के बड़े भी हो गए। तो देखिए ये बच्चे हैं, इसमें 2 बच्चे हैं, दिख रहे होंगे, ये 2 बच्चे हैं आपको। और ऐसे ही इसमें देखिए दोस्तों, इसमें भी बच्चे हैं, अभी ये नए नए बच्चे निकले हैं। तो पूरे गर्मी भर मेरे यहाँ बच्चे निकलते रहे और बड़े होते रहे, और कुछ तो बड़े होकर बाहर निकल गए। और ये देखिए ये नए बच्चे हैं, ये देखिए ये भी निकलते जा रहे हैं। और ये गर्मियों में ही अंडे दिए थे मादा ने, और बच्चे भी निकल गए हैं देखिए, यानी कि 5 अंडे थे तो 3 हैच हो गए, और क्या चाहिए, और हो सकता है एक आध और निकले। कुछ मैं आपको नए बच्चे दिखाता हूँ। तो ये देखिए आप, ये इसका भी बच्चा निकल गया, दिख रहा होगा आपको। तो इस तरह से दोस्तों ये नए बच्चे जो है निकलने लगे। और ये देखिए दोस्तों, ये नया बच्चा इसमें भी निकल आया है शायद, हाँ इसमें भी निकल आया है बच्चा। तो 2 मादाएं बैठती हैं इसमें, देखिए दोनों के अंडे हैं इसमें। और अब इस मटकी में देखते हैं, ये देखिए आप लुटिनो दिख रहे हैं आपको, उस साइड बैठे हुए। और इस मटकी में देखिए दोस्तों, इसमें ये बच्चा आपको थोड़ा सा कमज़ोर दिख रहा होगा। तो ये गर्मी में कुछ इस तरह का ज़रूर हो जाता है, हालांकि कुछ ही बच्चे हुए हैं ऐसे। और बाकी इसके जो और बच्चे थे इसके साथ वाले, वो देखिए आप, एक बच्चा बचा उसमें से, तो बाकी सब तंदुरुस्त थे, बाकी बाहर निकल गए। तो ख़ास चीज़ होती है दोस्तों टेम्परेचर मेंटेन करना, चाहे गर्मी हो या सर्दी हो या कोई भी मौसम हो, टेम्परेचर जो होता है मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है जानवरों के लिए। और कोई से भी जानवर हो, टेम्परेचर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। देखिए ये भी बच्चे हैं, और इसमें भी देखिए बच्चे निकलते आ रहे हैं। और इसमें देखिए दोस्तों, ये साइज़ के बच्चे हैं, और इसमें कुछ बड़े भी हैं और छोटे भी हैं। और माशाल्लाह बच्चे देखिए आपके अच्छा खासे इस मौसम में भी रहे, गर्मी में भी, ऐसा कोई ख़ास बात नहीं है। ये देखिए आप, ये सब गर्मी की पैदाइश है, और अब बड़े हो गए, अब थोड़े से दिनों में निकल आएगा बाहर ये। और देखिए ये बच्चे जो हैं कि बैठे हुए हैं अभी। हाँ इस मटकी में देखिए अब आप, इसमें भी देखिए आप अच्छे खासे बच्चे दिख रहे हैं। हाँ 5-6 बच्चे हैं, 5 तो दिख ही रहा है। तो और मादा, इसमें ऐसा लग रहा है कि 2 मादाएं बैठी हुई हैं। तो दोस्तों इन्होंने गर्मियों में ही अंडे सहे और गर्मियों में ही बच्चे निकाले हैं। हालांकि गर्मी की ब्रीड बहुत मुश्किल होती है, और कुछ बच्चे कमज़ोर ज़रूर रहते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन बस हो जाती है अगर अच्छे से मेंटेन करें और अच्छे से टेम्परेचर का ख्याल रखें और कूलर वगैरह चलाएं, क्योंकि मैं तो कूलर चलाता था, आपको बताया था। और फिर मटकियों के ढक्कन भी आपको दिख रहे होंगे, सबके मैंने हटा दिए थे। हालांकि मटकी के ढक्कन हटाने में ये होता है कि कभी कुछ रिस्क भी रहता है कि थोड़ा सा बच्चे जो होते हैं वो दूसरे जो जोड़े होते हैं उनकी नज़र में आते हैं, दूसरे बर्ड्स की, तो ये नुकसान पहुंचा सकते हैं बच्चों को। लेकिन अब गर्मी इतनी थी कि क्या किया जाए, तो थोड़ा रिस्क लेना भी ज़रूरी था, इसलिए मैंने ये ढक्कन हटा दिए थे मटकियों की दोस्तों। और ढक्कन लगाने से ये होता है कि थोड़ा सा मादाएँ वगैरह जो होती हैं उन्हें थोड़ा सा सिक्योर महसूस करती हैं। वो ढक्कन अगर लगा होता है तो अंडे देने में, और ढक्कन खुला होता है तो उतना डरती हैं, उतना अच्छे से मटकी नहीं पकड़ती हैं। और कुछ मादाएँ जो होती हैं वो अगर ढक्कन खोल दो तो उसके बाद वो उसमें अंडे देर तक नहीं देती हैं। तो अब मैं ढक्कन फिर से लगा दूंगा, थोड़ा सा और ठंडा मौसम हो जाए तो ढक्कन लगा दूंगा मटकियों के दोस्तों। और जैसा मैंने बताया कि मैं 15 जून के आसपास एक नई कॉलोनी भी शुरू कर रहा हूँ, ये वाली जो आपके सामने है। तो नई कॉलोनी में भी मैं 15-20 जून के आसपास मटकियाँ लगाऊंगा, और फिर मैं आप वीडियो बनाऊँगा, और फिर एक शुरुआत होगी नई कॉलोनी की और नई ब्रीड की, और आपके सामने होगा कि देखते हैं कैसी ब्रीड होती है और कैसा मैं कामयाब होता हूँ और नहीं होता हूँ। क्योंकि दोस्तों हर चीज़ जो मैं करता हूँ वो आपके सामने रहती है, और शुरुआत से लेकर आखिरी तक रिज़ल्ट भी बताता हूँ, कैसा हुआ कैसा नहीं हुआ। तो इसका भी सारा रिज़ल्ट आपके सामने होगा दोस्तों। और मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ उससे, हर वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, कुछ ना कुछ आपको तजुर्बा ज़रूर मिलेगा। मैं अपनी जो भी है नॉलेज वो शेयर करता रहता हूँ आपके साथ। तो मिलते हैं फिर
अगले वीडियो में दोस्तों मुलाकात होती है।